मेरे उजालों को इस कदर किया है तबाह कि अब कोई जुगनू भी दिखे तो आंखों को चुभने लगता है। पंख उगे पतले दोनों, पंजे जो तीर थी नई चोंच, अब कहाँ उम्र 40 रही, अब नई उड़ाने नई सोच। लव इज़ एन एवरग्रीन टॉपिक। तो लिखा तो मैं भी हूँ। प्रेम में होता है दो तरीके की चर्चाएं होती हैं साहब। एक होता है जो प्रेम में उस समय रहता है, वो आलिंगन मिलाप और संयोग श्रृंगार की बातें करता है, और दूसरे होते हैं मेरे जैसे लोग जो वियोग की या विरह की बातें करते हैं। तो मैं बस वही विरह की बातें करूँगा। तो सुनिएगा, आप लोगों का साथ चाहूँगा। एक है कि मैंने चांद को चांद कहा तो सितारे बुरा मान गए। मैंने चांद को चांद कहा तो सितारे बुरा मान गए। मैंने बगिया को बहार कहा तो ये नज़ारे बुरा मान गए। मैं अब तक तो तुम्हें बस इशारों से ही बुलाता था, मैंने ज़रा सी आवाज़ क्या दी तो ये इशारे बुरा मान गए। मैंने वर्षों किनारे खड़े होकर बस दरिया को देखा, मैंने सालों तक किनारे खड़े होकर बस दरिया को देखा, और जिस रोज़ मैं दरिया में उतरा तो ये किनारे बुरा मान गए। उसके और ये दुनिया भरी हुई है हर तरह के आवारों से, ये दुनिया भरी हुई है हर तरह के आवारों से, पर जब मेरी आवारगी देखी तो ये आवारे बुरा मान गए। तो मैंने छात्रों पर कुछ लिखा है, एक कविता है छोटी सी, तो वो पढ़ना चाहूँगा पहले। कि छात्र प्रयास करते हैं, सब छात्र ही हैं यहाँ पर, ज़िंदगी भर इंसान छात्र रहता है, सीखता है कुछ ना कुछ। तो असफलता के बाद खड़े कैसे होना है, खुद को स्टैंड करने की जो कला है वो कैसे होती है या कैसे होनी चाहिए, उस पर है कुछ पंक्ति। बाज होता है, उसकी उम्र 40 पहुँचती है तो उसके पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो वो हार मान ले चूँकि पंख भारी हो गए होते हैं, नाखून मुड़ गए होते हैं, पंजे जो होते हैं वो, और चोंच जो होती है वो भी मुड़ जाती है, या फिर वो उन सबको पर्वत पर जा कर के तोड़ के गिरा के फिर से नए उगने का इंतज़ार करे। ये छोटी सी कहानी है, तो इसके माध्यम से मैंने कोशिश करी है छात्र पर कि निज पंजों के नाखूनों को पत्थर पर देकर तोड़ दिया, फिर चोंच से पंख को नोच दिए और चोंच भी घिसकर तोड़ दिया। कुछ मास दुसह दुख दर्द सहा, नवरूप को पर आसक्त रहा, दुर्दिन गिन गिन कर काट लिए और शोक बनाना छोड़ दिया। फिर पंख उगे पतले दोनों, पंजे जो तीर थी नई चोंच, अब कहाँ उम्र 40 रही, अब नई उड़ाने नई सोच। उस बाज की अटल तपस्या का पर्वत भी गीत सुनाएगा, बस कर्म में अपने विफल रहा तू कब तक शोक मनाएगा। बस कर्म में अपने विफल रहा तू कब तक शोक मनाएगा। शुक्रिया। तपती ऋतुएं अब बीत गईं, तपती ऋतुएं अब बीत गई, अब बरखा ऋतु है आने को। नदियां भी जल्ले सोच रही खेतों में धार बनाने को। कुछ मास थी जो खामोश पड़ी एक अदनी पतली धार लिए, अब इठलाती इतराती हैं विह्वल हैं शोर मचाने को। भीतर जितना था शोक भरा भीतर से बाहर खींच दिए, कल कल करती निज धारा से सब बाग बगीचे सींच दिए। अब कृषक भी सारी फिक्र छोड़ खेतों में फसल उगाएगा, बस कर्म में अपने विफल रहा तू कब तक शोक मनाएगा, तू कब तक शोक मनाएगा। सो इसका लास्ट मुक्तक है। सो इट्स अ मैसेज टू बाउंस बैक, हाउ टू गेट आउट ऑफ ऑल द सिचुएशंस विच स्टूडेंट इज गोइंग ऑन। लास्ट है इसमें कि एक आंट एंड द ग्रासहॉपर की कहानी सबने सुनी होगी या पढ़ी होगी, विलियम समरसेट मॉम की लिखी गई एक स्टोरी है। तो वो है कि चींटे टिड्डे की गाथा में टिड्डे ने मौज उड़ाई थी। ऋषभ सुनिएगा, चींटे टिड्डे की गाथा में टिड्डे ने मौज उड़ाई थी, गर्मी तो ऐश में बीत गई बरखा में शामत आई थी। आगे की गाथा ऐसी है एक ऋतु में सबक को सीख लिया, आगे की गाथा ऐसी है एक ऋतु में सबक को सीख लिया। अब खाद्य संग्रह करता है जो बीती बात पर आई थी, वह अब भी मौज उड़ाता है, वह अब भी मौज उड़ाता है, चींटी को गीत सुनाता है, पर जो सबक मिला था बरखा से गलती न वह दोहराता है, गलती न वह दोहराता है। एक रत्ती भर संशोधन से निज जीवन सुखी बनाएगा, बस कर्म में अपने विफल रहा तू कब तक शोक मनाएगा, तू कब तक शोक मनाएगा। तो ये एक कृष्णा सर के निवेदन पर मैंने लिखी थी, प्रेम से इतर। और है एक लिखा था कि सिरहाने से चुराई थी किताबें जो कभी तुमने, सिरहाने से चुराई थी किताबें जो कभी तुमने, उसी के शेर पढ़ पढ़ कर किसे गुमराह करते हो।
जमाना दाद देता है तुम्हें शायर समझता है, जमाना दाद देता है तुम्हें शायर समझता है, गजब के ढीठ हो तुम भी जो खुद पर नाज करते हो। बहुत दोस्तों। और एक खुददारी की पंक्ति है कि मैं जब भी सांस लेता हूं तेरी खुशबू चुराता हूं, मैं जब भी सांस लेता हूं तेरी खुशबू चुराता हूं, तू अपने आशियाने को ही बस अपना समझता है। मैं जब भी सांस लेता हूं तेरी खुशबू चुराता हूं, तू अपने आशियाने को ही बस अपना समझता है। तेरी मेरी अंधियारी रातों में तेरा ही जिक्र होता है, मेरी अंधियारी रातों में तेरा ही जिक्र होता है, मैं कितने तक ये भिगोता हूँ ये बस जुगनू समझता है, बस जुगनू समझता है। बहुत शुक्रिया। तो एक और है कि कल दोस्त मिला वो हैरान था, कल दोस्त मिला वो हैरान था, तू अब भी दर्द में जीता है। अरे वो खुश है अपनी दुनिया में, तू गम के आंसू पीता है। मैं उसे लिपट कर रोने लगा, अब तू ही आंसू पोंछ मेरे, एक तू ही तो मेरा भाई है, कुछ तो बारे में सोच मेरे। कोई ऐसा मंदिर खोज मैं जो अरदास लगाऊं हो जाए, फिर उसकी गोद में सिर रखूं वो मेरे केसू सहलाए। ये शादी बच्चे रीत सभी को भूल के मुझ में खो जाए, सारे बंधन को तोड़ यार वो फिर से मेरा हो जाए, सारे बंधन को तोड़ यार वो फिर से मेरा हो जाए। और एक है कि अब वो चूमती है किसी गैर का माथा, वो चूमती है किसी गैर का माथा, कोई गैर उसे अब अपनी जान कह गया है। वो चूमती है किसी गैर का माथा, कोई गैर उसे अब अपनी जान कह गया है। मैं कैसे बेगाना कह दूं उन लबों को, मैं कैसे बेगाना कह दूं उन लबों को, मेरी पेशानी पे जिनका निशान रह गया है। बहुत बहुत शुक्रिया।